Hello friends, welcome back to my channel Style and Fashion. How you friends? Hope you all fine. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अमेजिंग, स्टाइलिश, आउटस्टैंडिंग शूज़ डिज़ाइन के आइडियाज़ लेकर आई हूँ। प्लेटफॉर्म शूज़ डिज़ाइन है, बहुत ही ब्यूटीफुल कलेक्शन है, बहुत ही ब्यूटीफुल लेटेस्ट आइडियाज़ हैं, कैजुअल हैं, डेली वेयर आइडियाज़ हैं, अमेजिंग कलेक्शन है। आई होप कि आपको ये डिज़ाइन, ये आइडियाज़ बहुत ही पसंद आएंगे। वन बाय वन आप ये ब्यूटीफुल लेटेस्ट स्टाइलिश डिज़ाइन देख सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग आउटस्टैंडिंग डिज़ाइन है, शूज़ डिज़ाइन है, ब्रांडेड शूज़ डिज़ाइन है, बहुत ही खूबसूरत कलेक्शन है। और अगर आप और भी कोई लेटेस्ट न्यू ट्रेंडिंग एंड स्टाइलिश कलेक्शन, स्टाइलिश आइडियाज़ देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताइएगा, हम आपको और भी लेटेस्ट न्यू कलेक्शन दिखाएंगे। सो वन बाय वन आप ये ब्यूटीफुल स्टाइलिश लेटेस्ट डिज़ाइन देख सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग क्रिएटिव कलेक्शन है। सो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा एंड कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये कलेक्शन कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ और डिज़ाइन और कलेक्शन आपको बहुत पसंद आए होंगे। वीडियो को एंड तक देखने का बहुत शुक्रिया। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये डिज़ाइन कैसे लगे। Thanks for watching my videos. Thanks for support my channel. Take care and goodbye.